भाइयों जगह जा रहे हैं धर्मशाला के आगे वॉशिंग मशीन बनाने। उसका गियर ख़राब है, अभी चलते हैं आपको दिखाते हैं। तो यही वाला गियर चेंज हुआ है वॉशिंग मशीन में। भाइयों वॉशिंग मशीन का काम हो चुका है, अब मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक के लिए बाय।